आजकल के वेदर के अंदर मोस्टली लोग इस चीज़ के बारे में डिस्कशन करते हैं कि डॉक्टर साहब मैंने खांसी के साथ जो है वो प्रॉब्लम मुझे हुआ 4-5 दिन के बाद। खांसी के बाद मुझे खांसी का तो फ़र्क पड़ गया, लेकिन मेरे सांस के अंदर से जो है वो डिफरेंट साउंड्स आ रही हैं और मेरी डॉक्टर साहब सैचुरेशन पूरी नहीं आ रही। मैं बार बार सैचुरेशन चेक कर रहा हूँ, कभी मेरी सैचुरेशन जो है वो 85 आ रही है, कभी मेरी सैचुरेशन 86 आ रही है, कभी मेरी सैचुरेशन 91 आ रही है। तो मुझे बताइए कि क्या मेरे लंग्स ख़त्म हो गए हैं या मेरे लंग्स के अंदर क्या हो गया है? क्योंकि मैं अक्सर वो जो मेरी आंटी थी उनके फेफड़ों में पानी पड़ गया था और मेरे एक अंकल थे उनको टीबी हो गई थी। तो मुझे बताइए मेरी सैचुरेशन क्यों ठीक नहीं आ रही? बीइंग अ डॉक्टर आप उसका थॉरोली एग्जामिनेशन करते हैं, उसकी चेस्ट को सुनते हैं, आप उसका एक्सरे करवाते हैं, एक्सरे देखते हैं, एक्सरे नॉर्मल होता है, आप उसकी चेस्ट के एग्जामिनेशन के बाद उसको कुछ दवाइयाँ देते हैं और आप उसको घर भेज देते हैं या आप उसको काउंसल करके घर भेज देते हैं। अब मेन कंसर्न ये है कि वो सैचुरेशन फ्लक्चुएट क्यों कर रहा था। तो ये कॉमन पब्लिक की अवेयरनेस के लिए है कि सैचुरेशन किन किन पैरामीटर्स पे या किन किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करती है। फैक्टर नंबर 1, पल्स ऑक्सीमीटर आपने जिस उंगली के ऊपर लगाना है, ये मेक श्योर करना है कि वो वाली उंगली बहुत ज़्यादा ठंडी ना हो, क्योंकि अगर वो उंगली बहुत ज़्यादा ठंडी है और ऑलरेडी आप सपोज बाइक चला कर आ रहे हैं या आप बाहर से कहीं से भी आ रहे हैं और आपकी उंगली बहुत ठंडी है और आप पल्स ऑक्सीमीटर लगाएंगे तो ये एग्जैक्ट सैचुरेशन या सही रीडिंग नहीं देगा। दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर, जब भी आपने सैचुरेशन चेक करनी है आपने मेक श्योर करना है कि जिस फिंगर के ऊपर या जिस उंगली के ऊपर आप सैचुरेशन चेक कर रहे हैं उसके ऊपर कोई नेल पेंट ना लगा हो, कोई नेल पॉलिश ना लगा हो, किसी भी किस्म की कोई ऐसी चीज ना लगी हो जिससे वो सही तरह डिटेक्ट ना कर सके। एक और फैक्टर, आपने ये मेक श्योर करना है कि जिस उंगली पर आप सैचुरेशन चेक कर रहे हैं, जब आपने पल्स ऑक्सीमीटर को, जिसे पल्स ऑक्सीमीटर कहते हैं, जब आप उस पल्स ऑक्सीमीटर को लगाते हैं तो आपने थोड़ी देर के लिए उंगली को स्टैटिक रखना है, यानी उसको हिलाना जुलाना नहीं है, उसको 5-10 सेकंड के लिए इस तरह रख देना है। जब हाथ हिल ना रहा हो, उंगली हिल ना रही हो, तो थोड़ी देर के बाद जो रीडिंग स्टेबल हो जाए, पहले ऊपर जाएगी कभी नीचे जाएगी रीडिंग, फिर उसके बाद जो रीडिंग स्टेबल हो जाए वो रीडिंग आपकी एग्जैक्ट रीडिंग है, जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम ठीक होती है। इसके अलावा अगर सैचुरेशन को गिराने वाली कोई बीमारी फेफड़े के अंदर आ रही है या कोई ऐसी बड़ी डिजीज जिसका पहले से ट्रीटमेंट चल रहा है, जिसमें सैचुरेशन गिरने के चांसेस होते हैं या जिसमें सैचुरेशन गिर जाती है, ऑक्सीजन की मिकदार गिर जाती है, अगर कोई ऐसी डिजीज एक्चुअली में एग्जिस्ट करती है, क्योंकि आपने एक्सरे करवाया, आपने उसका प्रॉपर एग्जामिनेशन किया, तो ये एक इमरजेंसी सिचुएशन है